उसके बाद एक रेनबो का पेयर है, हमारे पास एक वायलेट अर्ली क्वीन का ब्रीडर पेयर, होगोरोमो का एक मेल पड़ा हुआ है, एक रेनबो वर्किंग का एक पेयर पड़ा हुआ है। फर्स्ट क्वालिटी का ब्रीडर है जो कि पाइड में बीच है। गोल्डियन का एक पेयर, कॉपरी फिंच का पट्टों का एक पेयर अवेलेबल है। हमारे पास एक एग्जीबिशन का पेयर अवेलेबल है, इसका एक मेल और उसके साथ हमारे पास यूरो बेंगाइज का एक मेल पड़ा हुआ है। फान पाइड का पेयर पड़ा हुआ है, एक पट्टों का पेयर अवेलेबल है, एक व्हाइट जावा अवेलेबल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है एसएल फियाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शामबाज पर। तो आज अपने व्यूअर्स के लिए फिंचेस पे बेहतरीन मोटिवेशन लेकर आ गए हुए हैं, जिसमें हमारे पास गोल्डियन वगैरह, एग्जीबिशन फिश, इंग्लिश एग्जीबिशन फिश, उसके बाद जावा वगैरह में जैसे कि फान जावा काफी ज्यादा शॉर्ट है तो उसकी कॉलोनी लेकर आ गए हुए हैं। उसके बाद ओवल फिश, डायमंड फिश, और मजे की बात यह है कि हम बजरी में भी आज काफी सारी मोटिवेशन लेकर आ गए हैं, जिसमें हमारे पास रेनबो वगैरह, एग्जीबिशन वगैरह और इस तरह की मोटिवेशन शामिल है। और मजे की बात यह है कि कुछ लोग जो हमारे व्यूवर्स हैं वो हमें एक ही व्हाट्सएप पे, जिन लोगों ने बर्ड सेल करने होते हैं तो वो एक ही व्हाट्सएप पे हमें बुकिंग भी कर रहे होते हैं और एक ही व्हाट्सएप पे बर्ड सेल वाला भी ऑप्शन कर रहे होते हैं। तो जिन लोगों ने बर्ड सेल करने हो या सेटअप सेल करना हो तो उसके लिए हमारा अलग से दिया गया नंबर है, जो कि हमारा प्रॉपर एक टीम मेंबर उसको देखता है और परचेजिंग वगैरह करते हैं। और मैं भी देख रहा हूँ, मगर ये है कि कुछ लोगों की जो शिकायत वगैरह होती है कि ऐसा भाई रिप्लाई वगैरह नहीं होता, तो इस वजह से हमने एक नंबर वगैरह भी अलग कर दिया हुआ है ताकि जो कस्टमर हैं वो इधर वाले भी बांटे जाएं और इधर वाले भी बांटे जाएं। तो जिन लोगों ने सेटअप सेल वगैरह करना हो या फिर उन लोगों ने अपने कुछ बर्ड्स या ब्रीड वगैरह सेल करनी हो तो वो 0365992933 इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह जो भी रिप्लाई वगैरह उसको देंगे या जो भी रेट वगैरह देंगे, फिर अगर कोई कार्गो का सीन हुआ तो भी उस चीज़ का हल निकाल लेंगे। और अगर किसी ने खुद लेकर आने हो या हमने खुद विजिट करना हो तो भी इंशाल्लाह उसका हल हो जाएगा। और जिन लोगों ने बुकिंग करानी हो उसके लिए तो जो दिया गया नंबर है, जो कि हमारे स्क्रीन पे शो भी हो रहा होता है, 0340568996। और हमारी जो डिस्क्रिप्शन है उसमें भी दोनों के दोनों नंबर अवेलेबल होते हैं, प्लस उसमें लोकेशन भी अवेलेबल होती है और हमारे नंबर भी अवेलेबल होते हैं। तो अभी आपको बर्ड चेक करवाते हैं और उससे आपको मजेदार किस्म की डील देते हैं। उसके बाद हमारे पास एक व्हाइट जावा का बड़ा पेयर अवेलेबल है, जिसकी कीमत 1200 रुपये के हिसाब से बड़ा पेयर। उसके साथ हम बात करते हैं तो एक हमारे पास सिल्वर जावा का पेयर अवेलेबल है, प्रॉपर मेल प्रॉपर उसकी फीमेल, जो कि 1300 रुपये के हिसाब से बड़ा पेयर दे देंगे। उसके साथ हमारे पास एक फान पाइड का बड़ा पेयर पड़ा हुआ है, प्रॉपर मेल और प्रॉपर उसकी फीमेल। इसकी प्राइस फुल फाइनल 3000 रुपये के हिसाब से बड़ा पेयर दे देंगे इसका। उसके बाद हम बात करते हैं तो एक हमारे पास ग्रे जावा का ब्रीडर पेयर अवेलेबल है, जिसकी कीमत फुल फाइनल 1100 रुपये के हिसाब से, बल्कि 1000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। और हमारे पास एक स्ट्रॉबेरी फिंच का पेयर अवेलेबल है जो कि रेडी टू ब्रीड है, जो कि 1000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। और एक हमारे पास गोल्डियन का पेयर है जिसकी कीमत 5000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। एक एग्जीबिशन फिंच का ब्रीडर पेयर जो कि फुल फाइनल 1000 रुपये के हिसाब से ब्रीडर पेयर दे देंगे। उसके बाद एक ओवल फिंच का मेल अवेलेबल है हमारे पास, जो कि ब्रीडर मेल है, और उसके साथ हमारे पास एक यूरो बेंगाइज का ब्रीडर मेल अवेलेबल है। उसके बाद हमारे पास बजीज पड़े हुए हैं जो कि रेनबो में पड़े हुए हैं। रेनबो स्पैंगो में हमारे पास मेल पड़ा हुआ है और सिंपल रेनबो में हमारे पास ब्रीडर फीमेल पड़ी हुई है, जिसकी कीमत फुल फाइनल 1200 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। उसके बाद आपको एक अर्ली क्वीन का ब्रीडर पेयर चेक करवाते हैं, जो कि हमारे पास वायलेट में पड़ा हुआ है, जो कि अगेन 1200 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। उसके बाद एक मेल चेक करवाते हैं जो कि हमारे पास होगोरोमो, क्रीमिनो होगोरोमो में मेल है, जो कि डबल फैक्टर में है। ब्लैक आइज में मेल है डीएफ में, जिसकी प्राइस फुल फाइनल 1500 रुपये के हिसाब से मेल हो जाएगा। उसके बाद एक रेनबो वर्किंग में पेयर चेक करवाते हैं, जो कि हमारे पास येलो हुड में है। जो मेल है इसका वो किंग साइज में और फीमेल जो है वो सिंपल साइज में है, जो कि अगेन 1000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। उसके बाद हमारे पास कॉलोनी में भी फान जावा भी अवेलेबल है, ग्रे जावा भी अवेलेबल है, वाइट वगैरह और काफ़ी सारी मोटिवेशन वगैरह हैं जो कि हमारे पास अवेलेबल है। मतलब अगर किसी को ज़्यादा पेयर्स वगैरह चाहिए होते हैं तो भी अवेलेबल मिल जाएंगे।
उसके बाद हमारे पास एग्जीबिशन फिंच वगैरह भी अवेलेबल है। काफ़ी सारे पेयर अवेलेबल हैं जो कि एग्जीबिशन फिंच में भी हमारे पास अवेलेबल हैं। उसके बाद एक और हमारे पास क्रिमिनो की ब्रीडर फीमेल पड़ी हुई है जो कि डबल खड्डे में है, और उसके साथ हमारे पास क्रिमिनो का मेल पड़ा हुआ है जो कि रेड आइज में है। जो ब्लैक आई में है वो डीएफ का पीस है, और जो रेड आई में है वो सिंपल रेड आई का पीस है। दोनों के दोनों होगोरोमो के पीस हैं, मेल टेल फ्लाई आल ओके है, जिसकी प्राइस फुल फाइनल 4000 रुपये के हिसाब से ब्रीडर पेयर दे देंगे, बल्कि 200 मजीद कम करके 3800 रुपये के हिसाब से पेयर हो जाएगा। बाद एक रेड पाइट डव का पेयर चेक करवाते हैं जो कि तकरीबन 85% वॉश हुआ पेयर है। जो कि फुल फाइनल 2000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। उसके बाद एक और रेड पाइट का पेयर चेक करवाते हैं जो कि मेल थोड़ा सा गंजा हुआ है, फीमेल आल ओके है, जो कि 1800 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे इसका। उसके बाद एक कनेरी का पीस चेक करवाते हैं जो कि हमारे पास मेल है और स्विमिंग मेल है अल्हम्दुलिल्लाह, जो कि फुल फाइनल 7000 रुपये के हिसाब से, बल्कि 6500 के हिसाब से पीस दे देंगे। उसके बाद एक फान पैंट का एक और पेयर चेक करवाते हैं जो कि 3000 रुपये के हिसाब से पेयर का रेट हो जाएगा। उसके बाद एक बहुत प्यारा पेयर चेक करवाते हैं जो कि हमारे पास ग्रे में पैंट पड़ा हुआ है, टॉप प्लस क्वालिटी का पेयर है जिसमें मेल हमारे पास ऊपर बैठा हुआ है। आपको इसका कलर भी चेक करवाते हैं। प्रॉपर मेल और प्रॉपर उसकी फीमेल, जो कि फुल फाइनल 2500 के हिसाब से, बल्कि 2000 रुपये के हिसाब से पेयर दे देंगे। अच्छा जी, फिलहाल तो ये कुछ बर्ड्स और ये कुछ ऑफर मिलते हैं इंशाल्लाह कल के वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।